everybody, welcome to our channel Learn English with Sita. How are you all? That's really great to see you once again, everyone. And you know, we are running a series on conversational sentences, and of course in that series we are going to do part two of telephonic conversations. So how is it, everyone? I hope you enjoyed the last session that I took yesterday, and I'm really very happy to see your response in the comment section. Same way I need it this time also. So yesterday, if you all remember, I gave you an assignment. Yeah, what was that assignment? If you have given me the answer, just give me in the chat box itself. Yeah, great. So welcome everyone, a formal good evening to Suruchi, Sheikh Sadika, and everyone present here, Mona, Simi, Sandeep, Dev, everybody, Danish, welcome everyone. So very quickly, share the class and of course like the session. And if you are new to the channel, do consider subscribing our channel Learn English with Sita. So are you game for it? Learn these telephonic conversation sentences and of course the ways to respond. So my assignment yesterday was, if it's a wrong number, if you happen to get a wrong number, how do you respond? What are the responses to say it's a wrong number? Sorry, I think you have dialed a wrong number. That's a very common one. Everybody says that. So do you know some other ways to respond to a wrong number? If you know that, write down now in the comment section. Padapad, great everybody. Yeah, Krishnakshi, I have seen everybody's comment and personally I have liked it and sent you a heart also. Did you get that heart? Just let me know. Yes, great. Rohit, welcome to the class. Welcome Rashmi, welcome Yogesh, Alia, and everyone. Beautiful, nice to see you everyone. So jaldi se give me the response if it's a wrong number, how to respond. So we have different ways. Well, I'm afraid we don't have Mr. Ravi, Mr. Ahuja, Mr. Kamal, whosoever is your favorite name, you can write it down. So if you have to say ki maaf kijiye yahan pe wo nahi hai, to kaha jata hai na kya meri baat, suppose main aapko phone karti hu, main aapse kehti hu, could I please talk to Mr. Danish, to ab aap kya bolenge, nahi Danish yahan nahi hai. So you will say, I'm afraid we don't have Mr. Danish here, right? So we have one way to respond. Quickly share the class, call your friends and like the session also. Second way that we can say, maaf kijiye, ye janab yahan nahi hai, ye nahi hai, ya ye number nahi hai. We can very easily say, I'm sorry. Now that's a very good one. Sorry can be used anywhere and it's very simple to remember also. So I'm sorry, there is nobody here by that name. Kya meri baat Raju se ho sakti hai? Maaf kijiye, yahan koi Raju nahi rehte hai. तो माफ कीजिए यहाँ कोई राजू नहीं रहते हैं. फॉर दैट वी हैव द इंग्लिश, आई एम सॉरी. ऑलवेज रिमेंबर, बी वेरी पोलाइट एंड जेंटल ऑन फोन, डोंट बी हार्श. यू नो, यू डू नॉट नो व्हाट इज द मूड ऑफ द अदर पर्सन, सो वी हैव टू कास्ट एन इम्प्रेशन. फॉर दैट पर्सन पर्पज वी हैव टू बी वेरी वेरी काम, पोलाइट एंड बी पेशेंट. सो आई एम सॉरी, देयर इज नो बडी हियर बाय दैट नेम, उस नाम का. Of that name नहीं, we use the preposition by that name. So make it sure that you do not commit grammatical errors also while talking in English. Great, wonderful to see you guys, very nice. I'm afraid we don't have Mr. Danish here. Yeah, Simi, great, great, great. Anita, welcome to the class. Great, MS Alam, very happy to see everybody. Then we have, I'm afraid you've got the wrong number. Shama kijiye, maaf kijiye. Yeah, so we say I'm afraid. I'm afraid ka matlab ye nahi hai mujhe dar lag raha hai. I'm afraid means shama kijiye, maaf kijiye, mujhe nahi lagta. The different meanings of this phrase. Yeah, you have got the wrong number. Now ye jo is tarike se form milti hai na, apostrophe s ke sath, ek aapko yahan bhi mili hai, to is in forms ko bola jata hai कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म. कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म का मतलब होता है आपने दो शब्दों को मिला के एक वर्ड बना दिया अपोस्ट्रोफी के साथ, राइट. इसी की एक्सपैंडेड फॉर्म हो जाती है आई एम, देयर इज, या लाइक दैट, या फिर यू हैव गॉट. अब देखो, हैज हैव हैड के साथ हम हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते, गेट, गॉट, गॉटन भी होती है, गॉट भी होती है थर्ड फॉर्म.
वेरी गुड. आपका फेवरेट जो है वो फटाफट चैट बॉक्स में लिखते जाना सब लोग. सॉरी, आई थिंक यू हैव डायल द रॉन्ग नंबर एंड दिस इज प्रोबेबली द मोस्ट कॉमनेस्ट वन. माफ कीजिए, मुझे लगता है आपने गलत नंबर डायल किया है. Yeah, so we say, of course, I'm sorry, you've dialed the wrong number. I think you've dialed the wrong number. And you seem to have dialed. Aisa lagta hai. To jab lagta hai, hota hai, to hum ek bahut acha verb lagate hai. That is seem. Yeah? So you seem to be tired. Agar koi verb nahi hai, to hum be ki form lagate hai. Be lagate hai, in fact. So you seem to be tired. Aisa lagta tum thake hue ho aaj. तो व्हाट डू वी से, यू सीम टू बी टायर्ड. ओ, यू सीम टू बी हैप्पी. बड़े खुश लग रहे हो आज जनाब, क्या बात है. सो वी हैव दीज वेज ऑफ सेइंग, यू नो, ऐसा लगता है. अदरवाइज लगने के लिए हम कोई वर्ड नहीं बोल सकते. या द बेस्ट वर्ड दैट कुड सूट इज इट सीम्स ही हैज डायल्ड अ रॉन्ग नंबर. ऐसा लगता है, ऐसा लगता है. इट सीम्स, या सो यू सीम टू हैव डायल द रॉन्ग नंबर. ऐसा लगता है आपने रॉन्ग नंबर डायल किया है. क्या ऐसा लगता है आप गलत आदमी से बात कर रहे हैं. व्हाट इज द इंग्लिश ऑफ दिस, जल्दी से मुझे चैट बॉक्स में लिख के बताइए. या ऐसा लगता है कि आप गलत इंसान से बात कर रहे हैं. या ऐसा लगता है, वेरी नाइस. आई एम अफ्रेड वी डोंट हैव मिस्टर एक्स वाई जी. वेरी गुड, वेरी नाइस. शोभा, अंजलि, कुलदीप, शेख सादिका, ऋषिका, वेरी गुड इवनिंग एवरीबॉडी. सो वेरी क्विकली गिव मी द आंसर. ऐसा लगता है आप गलत इंसान से बात कर रहे हैं. ऐसा होता है ना, so, आपने गलत दरवाज़ा खटखटाया. मीन्स यू आर टॉकिंग टू अ रॉन्ग पर्सन. सो ऐसा लगता है के लिए वी यूज इट सीम्स यू आर टॉकिंग टू द रॉन्ग गाय. राइट, वी कैन से दैट. थैंक यू सो मच एवरीवन. सो लेट्स गो अहेड एंड सी आवर शेड्यूल. ये हमारा पूरा शेड्यूल है. 9:30 पे हम मंडे से लेके सैटरडे तक क्लास करते हैं. MWF में हमारा न्यूज़पेपर रीडिंग सेशन होता है. आज बहुत बढ़िया सेशन था. जो जनरल अवेयरनेस का टॉपिक है हमने आज वो कवर किया है. और हम TTS में आपको प्रीमियर करते हैं वीडियो का 8:30 बजे. तो कल हमारा प्रीमियर है, आना देखना भूलिएगा मत. ओके, या इट सीम्स यू आर टॉकिंग टू अ रॉन्ग पर्सन. या वेरी नाइस कृष्णाक्षी, शेख सादिका, दैट्स रियली ग्रेट. यू साउंड लाइक टॉकिंग टू अ रॉन्ग पर्सन. ओके ग्रेट, इट साउंड्स लाइक दैट वुड बी बेटर. ओके, बहुत अच्छा, वेरी गुड उमर एंड एवरी वन, दैट्स वेरी वेरी नाइस. प्लीज फॉलो अस ऑन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, सब्सक्राइब अ बोथ द चैनल्स, ज्वाइन आवर टेलीग्राम चैनल एंड मोर इम्पॉर्टेंटली फॉलो अस ऑन इंस्टा, डू विजिट अवर website. Now we have got some paid courses also, like we have English Builder Intensive for students of the age group of 8 to 15, and we have got English Blueprint Bundle for anybody who wants to learn English right from the basics. And then we have advanced course also, somebody who wants to sharpen his or her spoken English skills, so you can go ahead for that. So any information regarding our paid courses, paid English speaking courses, you can very well WhatsApp us on this number, that is 96483 96483, and we'll give you all the details. Yeah, so let's get going. To know the identity of a person, agar aap janna chahte bhai kon bol rahe ho udhar se, hello, ha, aap kon baat kar rahe hain, agar aap aise kahe main phone le leti hu, hello, ya kon baat kar rahe hain mujhe batayenge aap, to what is the English of kon baat kar rahe hain. Yeah, dekhiye aapke paas kitne sare shabd hain isko batane ke. Oh, that's really good. Very good, Bikash. It seems you're talking to a wrong guy. It seems you're talking to a wrong person. It seems you have talking to wrong. Sangeeta, please make a correction. It seems you have been talking to. Yeah? It seems you're talking to the wrong number. You have dialed the wrong number. Anjali, isko aise karo. Wrong number likhna hai, to dialed lagao. Aur talking likh rahi ho, to person lagao. Theek hai? Yeah, good, Yogesh, if you have joined Telegram group, that's really good. Good evening, Amardeep. Good evening, good evening. I'm absolutely fine, Dave. Chalo, ma'am. Great. Bahut acha. Thank you so much, Krishnakshi and all. Yeah, may I ask who is speaking? Anita ne bol diya. Who are you? Please tell me. Okay, great. Who is on the other side? Neha ne mujhe bataya hai.
German language and economics says who are you? Okay, you know who are you looks quite एकदम से कहा जाता है ना, एकदम बिल्कुल सीधे बोलने वाला लग जाता है, तो हम इसको और पोलाइटली पूछेंगे, या हम जब बात भी करते हैं तो हमें बोलने में थोड़ा पोलाइटनेस लानी चाहिए. बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया. इज दिस मिस्टर राकेश आई एम टॉकिंग टू? वेरी गुड शोभा, एक्सेलेंट, वेरी नाइसली डन. सो लेट्स सी मेरा क्या क्या है. टू नो द आइडेंटिटी ऑफ द कॉलर वी कैन से मे आई नो हुज ऑन द अदर साइड. नाउ दैट यू सेड, आपने ये बात मुझे बताई थी. या मैं नो हुज ऑन द अदर साइड, कौन बात कर रहे हैं आप मुझे बताएंगे. वेरी नाइस. लेट्स सी द अदर वन वी हैव. कुड यू टेल मी हु इज ऑन द अदर लाइन. अदर साइड या अदर लाइन भी एक ही चीज होता है. या लाइन पे बने रहिएगा, हम ऐसे भी कहते हैं ना. तो लाइन पे बने रहिएगा मतलब ये नहीं है कि लाइन लगी और आप लाइन पे खड़े हैं. इट मीन्स जस्ट होल्ड ऑन प्लीज. या देन वी हैव मे नो हुज कॉलिंग. या दैट्स अ गुड वन. या And then we have who's speaking, please. Now I told you when we have to talk to people, we have to use some words that show courtesy. So please is one of them. Sorry is another one. Excuse me is another beautiful one. So when we talk on phone, we have to be a bit careful. Yeah. So who's speaking, please? Then we have where are you calling from? कहाँ से बोल रहे हो भैया? आप कहाँ से बात कर रहे हैं? हम ऐसे कहते हैं ना हिंदी में अपना. सो वी कैन से वेयर आर यू कॉलिंग फ्रॉम. नाउ फ्रॉम इज़ वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट इज़ अ प्रपोजिशन एंड इन सर्टेन केसेस प्रपोजिशन कम्स एट लास्ट. या सो वेयर आर यू कॉलिंग फ्रॉम, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? आई एम कॉलिंग फ्रॉम पटना. आई एम कॉलिंग फ्रॉम ओडिशा. सो यू कैन से एनीवेयर. आप कहाँ से देख रहे हैं? वेयर आर यू वॉचिंग दिस सेशन फ्रॉम? कम ऑन, राइट डाउन इन द चैट बॉक्स. आप ये सेशन कहाँ से देख रहे हैं? अपने शहर का नाम लिखिए, अपने गांव का नाम लिखिए अगर आपके पास आप गांव में से देख रहे हैं. मुझे बहुत खुशी होगी. सो वेयर आर यू वॉचिंग दिस सेशन फ्रॉम? आप ये सेशन कहाँ से देख रहे हैं? अपने शहर का नाम लिखिए, राइट डाउन योर सिटीज नेम. और बाद में देख रहे हैं तो कॉमेंट सेक्शन में लिखिएगा कैसे. आई एम कॉलिंग नहीं, आई एम वॉचिंग फ्रॉम. कम ऑन, राइट डाउन एवरीबॉडी. Would you tell me who is calling? हम इसको योगेश ऐसे भी कह सकते हैं. Would you mind telling me where are you calling from? We can say that also. Wow, great. जरा जल्दी जल्दी बताइए. Don't write Delhi. Don't write just name of the city. पूरा sentence लिखना है. आप यहाँ English सीखने आते हैं. You come here to learn English, not to go ahead for shortcuts. Shortcuts बहुत कर लिए तुम लोगों ने. अभी हर किसी ने लिखना है. I'm calling. I'm watching from. Everybody has to write like this. Don't call it I am. The pronunciation of this would be I am. Siam, I am, right? So I am watching from. Everybody has to give me this answer. And after from, you have to write down the name of your city. Come on, quick. I would love to see that. Bahut shandar. So, I'm watching from Guwahati. Very good, Alia. I'm watching from Katihar. Very good, Saik. I'm watching from Delhi, German. Shobha says, I'm watching this session from Haryana. I'm watching it from West Bengal. I'm watching from Karachi. I'm watching from Saudi Arabia. Wow, bahut badhiya Zakira. I'm watching this session from Salt Lake, Kolkata. Very good, Sandhya. I'm watching from Chindwara. Oh, wow, great. Where is Chindwara, by the way? Could you tell me? Yeah, I'm watching from Islamabad. I'm watching this session from Hardoi, Delhi. Very good. Noida, Neha. And Gurudev ji, aapne nahi likha. Where are you watching this session from? Jaldi likhiye. Anshu says, I'm watching from Shimla. Now look at the variety. Kya baat hai, aap log kahan kahan se jude hue hain. Very nice. Bhavalnagar, okay, Pakistan. Very good. I'm watching from Baddi. I'm watching from Delhi. Okay. Katak, Odisha, Nagpur, Raipur, Barakpur. Okay. Guwahati, Delhi, Karachi, Uttarakhand. Ashish, Uttarakhand mein kahan se? Uttarakhand to bahut bada hai, bache. So where are you calling, watching from? Very good. Very, very good. Akola, bahut badhiya. Oh, very nice. Very good. ओके, अपर शिमला एरिया यूएसए. अंशु ने पहले ही क्लियर कर दिया, मैं वो वाला यूएसए की बात नहीं कर रही हूँ. बहुत अच्छा.
बहुत बढ़िया। पटना बिहार, मध्य प्रदेश, छिंदवाड़ा है, ओके मध्य प्रदेश में है, टोरंटो से वॉच करी है गुरदीप जी, बहुत अच्छा। एंड राजस्थान से बारन, राजस्थान लोकेश, चलो बहुत अच्छा। क्लैप फॉर योरसेल्फ एवरीबॉडी, आई एम सो हैप्पी दैट यू आर कनेक्टेड एंड यू आर रियली लर्निंग अ लॉट। सो नाउ व्हेन यू राइट फुल सेंटेंस यू लर्न अ पर्टिकुलर फ्रेज काइंड ऑफ अ थिंग। तो आप कभी भी ना शॉर्टकट का मत इस्तेमाल करिएगा, पूरा आप पूरा लिखिए। गुजरात से भी हैं भाई, रोहतक से भी हैं, बहुत शानदार, बहुत अच्छा। कमेंट सेक्शन में भी लिख के बताना आप कहाँ के हो, आई एम वॉचिंग फ्रॉम, या चलिए। सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड। नाउ नेक्स्ट वन इज, आर यू श्योर यू हैव द राइट नंबर? आपने सही नंबर डायल किया ना, देखिए आप कुछ गलत तो नहीं कर रहे? ओ भाई साहब, क्षमा कीजिए, माफ़ कीजिए, मैंने गलत नंबर डायल कर दिया है, लास्ट में 7 की बजाय 9 आ गया है, है ना, ऐसा होता है ना। सो यू कैन से आर यू श्योर यू हैव द राइट नंबर? सो विच वन इज योर फेवरेट, जल्दी से मुझे बताइएगा। लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन। माई नेक्स्ट वन इज, आफ्टर इंट्रोड्यूसिंग योर सेल्फ गिव मोर इन्फॉर्मेशन। हेलो, इज इट रवि? या सो मिस्टर रवि, आई एम अनामिका कॉलिंग फ्रॉम लर्न इंग्लिश विद जीटा। ओके सो या आई वुड लाइक टू जस्ट टेल यू समथिंग अबाउट आवर चैनल विच इज ऑन यूट्यूब, वुड यू लाइक टू नो अबाउट इट? नाउ सी व्हाट आई एम डूइंग, आफ्टर इंट्रोड्यूसिंग माई सेल्फ आई एम ट्राइंग टू गिव सप्लाई मोर इन्फॉर्मेशन टू द रिसीवर, नॉट द कॉलर, टू द रिसीवर। आई हैव कॉल्ड, सो आई एम द कॉलर एंड द पर्सन हु इज रिसीविंग द कॉल इज कॉल्ड एज द रिसीवर। सो लेट्स सी। सो वॉट, अच्छा आप अगर हमको कॉल करेंगे, चलिए हमें आप कॉल करिए, तो आप क्या बोलेंगे अपने इंट्रोडक्शन देने के बाद, क्या बता सकते हो आप? हेलो मैम, दिस इज सुरुचि कॉलिंग फ्रॉम हरियाणा। सुरुचि आप हरियाणा के ही हो ना, या जिसका भी है, या ओके। कल्याणी इज वॉचिंग फ्रॉम महाराष्ट्र, वीरा भाई इज कॉलिंग फ्रॉम गुजरात। चलो संदीप को लेते हैं, रोहतक से कॉल कर रहा है। हेलो मैम, दिस इज संदीप कॉलिंग फ्रॉम रोहतक, आई वुड लाइक टू टॉक टू अनामिका मैम। ओके फाइन, आई एम देयर, येस ओके मैम, दिस इज संदीप दिस साइड, आई वुड लाइक टू नो मोर अबाउट योर चैनल। अब आपने बताना है आप मुझसे कैसे बात करोगे, या किसी से भी कैसे बात करोगे। ओके तेलंगाना, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छा। तो ये तो कितनी खुशी की बात है कि आप इतनी दुनिया के दूर दूर कोने से हैं और हमसे जुड़े हुए हैं, ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा यू नो इट्स अ प्राउड मोमेंट फॉर ऑल ऑफ अस। ग्रेट, थैंक यू सो मच फॉर लविंग दिस चैनल एंड रियली सपोर्टिंग इट, थैंक्स अ लॉट। सो लेट्स गेट गोइंग। सो आई एम कॉलिंग फ्रॉम, अब देखिए अगर आप कंपनी की तरफ से बोल रहे हो तो आप ऐसे बोल सकते हो, आई एम कॉलिंग फ्रॉम एक्स वाई जी कंपनी, जैसे मैंने बोला था आई एम कॉलिंग फ्रॉम लर्न इंग्लिश विद जीटा, तो आई वॉज टॉकिंग ऑन बिहाफ ऑफ लर्न इंग्लिश विद जीटा। दिस कॉल इज अबाउट द चेंज इन आर कस्टमर केयर नंबर। कई बार आता है ना, हम तो सच बताएं तो कभी नहीं उठाते कस्टमर केयर का नंबर, लेकिन हाँ अगर आप जॉब करते हैं और आपने बताना है तो आप इस तरीके से बता सकते हैं, आई एम कॉलिंग टू वेरीफाई द नंबर दैट हैज़ बीन चेंज्ड, ऐसे करके भी बोल सकते हैं, यस yes, लेकिन आप बताइए। लेट मी चेक दिस आउट। हेलो मैम, दिस इज विकास फ्रॉम कटक, टॉक टू अनामिका मैम, वुड लव टू टॉक टू अनामिका मैम। ओके आई वॉन्ट टू टेक योर सेशन ऑफ स्पीकिंग ए लर्निंग इंग्लिश। ओके चलो गुड वेरी गुड, और बताइए अपने बारे में और जानकारी दीजिए, लाइक इन्होंने दिया है, अब देखो एक और बताते हैं आपको, ऑफिशियल बता रहे। आई एम रमेश कॉलिंग ऑन बिहाफ ऑफ डॉक्टर शर्मा, या डॉक्टर शर्मा कोई डॉक्टर है उनके बिहाफ पे, कि उनकी ओर से उनकी तरफ से वी से ऑन बिहाफ ऑफ, राइट, दिस कॉल इज टू फिक्स योर अपॉइंटमेंट विद द डॉक्टर टुडे। तो ये कॉल किस लिए करी गई है, कि आपका अपॉइंटमेंट डॉक्टर साहब से फिक्स किया जाए। वैसे डॉक्टर के चक्कर कम ही लगे तो अच्छा है कोई डॉक्टर तो नहीं है ना यहाँ पे, वरना मुझे पकड़ के मारेंगे कि देखो देखो हमारी जो इनकम हो रही है और आप कह रहे हो डॉक्टर के चक्कर कम लगे। ग्रेट, येस हेलो, आई एम योगेश, आई वुड लाइक टू टॉक टू अनामिका मैम। ओके आई एम कॉलिंग यू मैम रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन अबाउट स्पीकिंग इंग्लिश कोर्स। ओके वेरी गुड, That's really good. I'm Krishnakshi Mitra from West Bengal. May I talk to Anamika ma'am? बहुत अच्छा, और reason और बताइए, और बताइए, थोड़ा और ज़्यादा लंबा करिए इसको answer को, ठीक है? आप इस तरीके से कुछ भी imagine situation कर सकते हैं और बता सकते हैं, right? Yeah, great.
That's really good. So you can give more information, like I'm in the mall near your home right now. I needed your help to purchase an item on discount. कभी ऐसा हुआ है कि आप कहीं शॉपिंग करने गए हों और आपको शॉपिंग के दौरान अपने किसी फ्रेंड की ज़रूरत महसूस हुई हो? काश वो होता तो मुझे अच्छे से चीज़ें दिलवा देता. चॉइस उसकी अच्छी है ना, और वो बार्गेनिंग बहुत अच्छा कर लेता है. वॉट इज़ द इंग्लिश ऑफ बार्गेनिंग? वैसे बार्गेनिंग अपने आप में इंग्लिश का वर्ड है. डू यू नो सम अदर वर्ड फॉर बार्गेनिंग? या यहाँ पे फिक्स प्राइस की शॉप है साहब, बार्गेनिंग नहीं चलेगी, बार्गेनिंग नहीं चलेगी, मोल भाव नहीं चलेगा. वॉट इज द इंग्लिश ऑफ दिस? मोल भाव नहीं चलेगा. ओ वेरी गुड, लुक एट द वे यू हैव रिटन. लेट मी रीड दिस. हेलो मैम, आई वुड लाइक टू नो द फी ऑफ लेटेस्ट कोर्स. कुड यू प्रोवाइड मी द इंफॉर्मेशन? आई एम बिग फैन और योर स्टूडेंट ऑफ यू. बहुत अच्छा, वेरी गुड. ऋषिका सेज, हाउ कैन वी से ऑन बिहाफ ऑफ फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स? या वी कैन से इट ऑन बिहाफ ऑफ, यू नो, वेन वी आर टॉकिंग नॉट ऑन फैमिली मेम्बर्स. या यू कैन से ऑन बिहाफ ऑफ माई फादर, आई वुड लाइक टू जस्ट सेट द यू नो अपॉइंटमेंट फॉर द नेक्स्ट डेट. इस तरीके से कह सकते हैं, ठीक है? दैट्स रियली ग्रेट, दैट्स रियली ग्रेट. नेहा ऑल्सो सेज, oh, very good. Thank you so much, Ruchi. I'm calling from Patna, Bihar. I'm an advocate. I had a baby, so I want information regarding your paid course. Kindly provide me details. Okay, very good. Bahut acha. She's sitting. Thank you so much, Neha Kumari. Thank you so much, everybody. This is Pinky from Bihar, Katihar. I wish to learn more about English. That would be better. Very good. बहुत अच्छा, जर्मन एंड ऑल. चलो लेट्स गेट गोइंग. सो अब आप इस तरीके से भी कर सकते हैं कि आई एम इन द मॉल नियर योर होम राइट नाउ, आई नीडेड योर हेल्प. तू अभी आ सकते हैं क्या? हम लेकिन जब अपने दोस्तों से बात करते हैं तो वी आर नेवर दैट फॉर्मल, यू नो. दोस्तों से बात करने के लिए तो क्या करते हैं, फ़ोन उठाया, हाँ चल आ जा जल्दी, मैं आ रहा हूँ नीचे, नीचे उतर. वी से दैट वे. लेकिन यहाँ पे वी हैव टू बी अ बिट फॉर्मल. व्हाई? बिकॉज वी आर लर्निंग स्किल्स, इज़न्ट इट? हम ये स्किल सीख रहे हैं कि हमें बातचीत फ़ोन पे किसी थर्ड पार्टी से कैसे करनी है, अपनों से नहीं, किसी थर्ड पार्टी से, ठीक है? तो ये आप याद रखिएगा. नेक्स्ट इज, आई हैव कॉल्ड यू टू इनवाइट यू एंड योर फैमिली टू द बर्थडे. इनवाइट के साथ हम हमेशा टू लगाते हैं. ही वॉज इन्वाइटेड टू अ डिनर, यू कैन से दैट. या आई एम इन्वाइटेड टू अ बर्थडे पार्टी. या सो दैट वुड बी बेटर. ही इन्वाइटेड मी टू लंच. ऑन लंच नहीं, ही इन्वाइटेड मी टू lunch. So we have this one. I've called you to invite you and your family to the birthday celebration of my nephew. Now this is nephew, right? And nephew ka matlab hota hai bhatija ya bhanja, bhai ka beta ya fir behan ka beta. Aur isi ka opposite ho jata hai behan ya bhai ki beti, niece. Yeah, nephew and niece iska feminine banta hai. You will also get a formal invitation soon. Ab aajkal to ye bada rivaaz chala hai ki pehle ek normal ek general intimation jaati hai, fir aapko cards aate hain, right? This is the normal trend that is happening nowadays. Wow, that's really great. So our parents don't let us too mat lagao. Let make help. बेयर इन्फिनिटिव में उनके साथ टू का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है? याद रखना. माई मदर लेट्स मी गो फॉर शॉपिंग, दैट इज़ करेक्ट. माई मदर लेट्स मी टू गो इज रॉन्ग, ठीक है? तो टू का यूज़ नहीं करते हैं. यू शुड बी वेरी केयरफुल व्हेन यू स्पीक इन इंग्लिश. ओके, दैट्स वेरी वेरी गुड एवरीबॉडी. आई एम सो हैप्पी यू आर रिस्पॉन्डिंग इन अ वेरी वेरी फास्ट मैनर एंड एक्यूरेटेड. दैट इज़ द बेस्ट थिंग दैट आई रियली लव्ड इट. So now you can have this one, okay? For celebration, if you want to invite, you can just have this information. आप और भी कई तरीके की information लिख सकते हैं, जैसे कि आप अगर किसी को अपने यहाँ birthday celebration ही dinner पे invite करना चाहते हो, चलो अच्छा आप dinner पे invite करो. कैसे invite करोगे, जल्दी से बताइए मुझे. How would you invite somebody on dinner? Suppose आपके पापा के friend हैं और he has just got promoted, उनका प्रमोशन हुआ है और आप उनको प्रमोशन की पार्टी दे रहे हैं. वैसे वो भी देते हैं लेकिन आपके क्योंकि पापा के सीनियर हैं तो आप उनको प्रमोशन की पार्टी दे रहे हैं कि अभी हमारे घर डिनर पे आई है, तो कैसे इनवाइट करोगे, जल्दी बताओ. बहुत अच्छा. आई हैव कॉल्ड यू टू रिमेंबर माई बर्थडे पार्टी इज कमिंग आफ्टर 2 days. वाओ, ओके,
After 2 days you have your birthday, so when you cut cake, just remember us. खाएंगे ना केक तो हमें याद करेगा, हम भी खा लेंगे. Okay, great. तो जरा जल्दी से बताओ, आपने प्रमोशन की या आप ही के पापा का प्रमोशन हुआ है तो आप कैसे करके उनको इन्वाइट करोगे गेस्ट को, जल्दी से बताओ. बोथ वेज यू कैन गो, ओके, एंड यू कैन हेल्प मी आउट. सो अभी आपने और इन्फॉर्मेशन देनी है और एक और रिक्वेस्ट करनी है, इसको हम अभी बताते हैं, ठीक है. पहले आप हमें बताइए कि आप किसी को इन्वाइट कर रहे हैं. आई नीड एंड आई नीडेड, या आई नीड मुझे ज़रूरत है, आई नीडेड मतलब मुझे मुझे इस चीज़ की ज़रूरत थी, या आई नीडेड योर हेल्प, मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत, यू नो आई नीड योर हेल्प, मुझे मदद की ज़रूरत है, आई नीडेड योर हेल्प, ये भी ठीक है. मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत पड़ रही है, सो यार आई नीडेड योर हेल्प, वुड यू लव टू हेल्प मी, सो वी कैन से दैट वे. ओके, सो दीज आर द वेज टू गिव यू असिस्टेंस, राइट. आपने मुझे इसका आंसर देना है, जल्दी से मुझे बताइए, फास्ट गिव मी दिस आंसर. या थैंक यू सो मच, थैंक्स अ लॉट, जरा जल्दी जल्दी मुझे बताइए. बर्थडे पार्टी प्लीज कम एंड मेक इट स्पेशल. वाओ, वेरी गुड नेहा, दैट्स वेरी गुड. अब आपने जो है वो पापा की प्रमोशन का या पापा के फ्रेंड के प्रमोशन का पार्टी देना है, तो जल्दी से मुझे बताइए आप कैसे देंगे, जल्दी जल्दी. वेरी गुड, आई थिंक समबडी हैज़ गिवन मी. हेलो, दिस इज़ दानिश खान. एक्चुअली द रीज़न ऑफ माई कॉल इज़ टू इन्फॉर्म यू दैट वी हैव कंडक्टेड अ डिनर, वी हैव ऑर्गेनाइज अ डिनर पार्टी. या दैट वुड बी बेटर, कंडक्टेड नहीं, वी हैव ऑर्गेनाइज अ डिनर पार्टी एंड यू विल बी द स्पेशल गेस्ट इन द पार्टी. काइंडली मेक आइसिंग ऑन द केक बाय कमिंग. वेरी गुड दानिश, शाबाश, गुड. आप ये देखिए, आप लोग जब टाइप करते हो तो उसमें आपका दिमाग दोनों तरफ से चलता है. हम आपको क्यों कहते हैं कि आप हमें पूरा लिख के दो, क्योंकि आप जो है एक तो मेरा सुन भी रहे हैं, या यू आर टाइपिंग ऑल्सो एंड एट द सेम टाइम योर ट्रेल ऑफ थॉट्स आर ऑल्सो कमिंग कि अब मुझे क्या लगाना है, क्या लिखना है, मुझसे वर्ब में गलती ना हो जाए, मेरा ग्रामेटिकली भी सही हो, वोकैब भी सही हो. तो जब आप इतना ज़्यादा प्रेशर में डील करके लिखते हो ना, तो कहीं ना कहीं आप इंग्लिश बोलने में पक्के बनते हो, इसीलिए हम आपसे ये सब करवाते हैं. नहीं तो हमें क्या, हम आएँ आसानी से पढ़ाएँ और चले जाएँ, लेकिन हमारे पढ़ाने से इंग्लिश आपको नहीं आएगी, आपका ये जो एक्टिविटीज़ करते हो ना हमारे साथ, उससे इंग्लिश आएगी. सो डू रिमेंबर दैट, इसको करने में पीछे मत हटना. गलत लिख लेना पर बिना लिखे जाना नहीं, तुम लोग ये याद रखना. एंड दोज हु आर वॉचिंग आफ्टर दिस लाइव सेशन, Try to write it down in the comment section, not for us but for yourself, right? Good, very good, बहुत अच्छा लिख रहे हैं. Yeah, I'm speaking, so number please connect me, manager of electricity board, बहुत अच्छा गुरदीप जी. We arrange a party, we have arranged a party on Sunday, I invite you cordially on Sunday, बहुत अच्छा, very good, that's really great. We have another one, yeah. Sandeep says, hello uncle, we have planned a party at our home to welcome my father after retirement. You are heartily invited with family. Please attend without fail. Bahut acha. Please attend without fail. Thoda sa wo lagta hai, informal sa. Isko aur acha lagta hai. Please attend the function and grace the occasion. Yeah, that would be better. Theek hai? तो हम क्योंकि बड़ों को इनवाइट कर रहे हैं, तो बड़ों के लिए हम ऐसा करना बिना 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 किसी छुट्टी के या बिना किसी एक्सक्यूज के, वो अच्छा नहीं लगता है. एंड ग्रेस द ओकेजन, किससे क्या बात करनी है इसका भी हमें ध्यान रखना है. बट वेल ट्राइड, वेरी गुड संदीप. देन हेलो, आई एम जॉन, वी आर ऑर्गेनाइजिंग बोलो, या वी हैव ऑर्गेनाइज, बहुत अच्छा. That's very very good. I wanted to invite you to dinner. If you have a spare time, please come. Don't say if you have a spare time. Don't say that. वरना लगेगा खाली समय तो आ जाना भैया, नहीं है तो मत आना, ऐसे नहीं कहो. इसको और खूबसूरत बनाइए कि please spare some time from your busy schedule and grace the occasion. And really, we cordially invite you. इस तरीके से लिखने का ज़रूरत है, बहुत अच्छा. चलो let's get going. मैं सबका नहीं पढ़ पाई हूँ, I'm sorry, but आपने लिखते रहना है. If you want to ask more information, making a request, may I ask who's calling, please? Okay. Again, who is calling, please? जब आपको और पता करना है भाई कौन बोल रहा है, confirm ही नहीं हो रहा. अच्छा, मैं आपके साथ एक इंसिडेंट शेयर करती हूँ. कई बार क्या होता है, कुछ लोगों की आदत होती है सालों साल तो बात नहीं करेंगे, सालों साल बात नहीं करेंगे,
और अचानक से एक दिन फोन आएगा और कहेंगे हेलो पहचाना कौन बोल रहा हूँ, अरे भाई एक तो आदमी इतना बिजी है अपने काम में और फिर आप उससे उसको इतनी टेंशन दे रहे हो कि वो आपको पहचान रहे फोन पे कितने सालों के बाद, 10 साल के बाद, 5 साल के बाद, ऐसे कभी हो सकता है? सो रिमेंबर वन थिंग, बी स्पेसिफिक एंड बी क्लियर अबाउट योर इंट्रोडक्शन. या और अगर आपको समझ में नहीं आ रहा कौन बोल रहा है, अब भी आप रिकॉग्नाइज नहीं कर पाए, तो आप ये देखो ये सब कह सकते हो, मे आस्क हु इज कॉलिंग प्लीज, हु इज कॉलिंग प्लीज, दैट्स ऑल्सो गुड वन. कौन बोल रहे हैं अभी समझ में ही नहीं आ रहा कौन बात कर रहा है, कैन आई आस्क हुम आई एम स्पीकिंग टू, मैं किससे बात कर रही हूँ, मैं पूछ सकती हूँ क्या? एंड देन वी ऑल्सो हैव हुम डू यू वॉन्ट टॉक टू, आप किससे बात करना चाहते हैं, हुम डू यू वॉन्ट, आप किससे बात करोगे. सो बड़ा अच्छा है हुम डू यू वॉन्ट, या किससे बात करनी है, जब हम ऐसे करके बोलते हैं ना किससे बात करनी है, देन वी से दिस वे, यस ग्रेट, बहुत अच्छा, वेरी वेरी गुड. सो लुक एट द वे यू आर आंसरिंग, दिस इज वर्तिका, वी प्लान्ड अ पार्टी इन आवर होम टू वेलकम माई सिस्टर, प्लीज कम ऑन 26th ऑफ दिस मंथ, वेरी वेरी गुड. हाँ बड़ा बड़ी ऑकवर्ड सिचुएशन हो जाती है वो, जब आप पूछते हो ना किसी से पहचानो कौन बोल रहा हूँ, इतना दिमाग का बिल्कुल यू कैन से कि बड़ा ज़्यादा प्रेशर हो जाता है दिमाग पे, कि आप रिकॉग्नाइज ही नहीं कर पाते कौन बात कर रहा है. इट हैपेंस. या लेट्स गेट गोइंग, वेर आर यू कॉलिंग फ्रॉम, कहाँ से बात कर रहे हैं भाई आप ज़रा बताएंगे मुझे. विल इट बी ओके इफ़ यू कॉल मी अप आफ्टर 10 मिनट्स, अगर आप मुझे 10 मिनट के बाद कॉल करोगे तो ठीक है, चलेगा चलेगा चलेगा, आप अगर 10 मिनट बाद कॉल करो प्लीज. सो विल इट बी ओके, चलेगा के लिए हम ये भी यूज कर सकते हैं, विल इट बी ओके इफ यू कॉल मी और इफ यू कैन रिंग मी अप आफ्टर 10 मिनट्स. कॉल मी के साथ हम रिंग मी अप भी बोल सकते हैं, या दैट वुड बी बेटर. एंड दिस इज अ गुड वन, इज दिस अ राइट टाइम टू टॉक टू यू, क्या आपसे बात करने का ये सही समय है? जब आप किसी बड़े से, किसी ऑफिशियल आदमी से बात करते हैं तो ये आपने जरूर यूज करना है. यूज दिस वे ऑफ स्पीकिंग, हेलो इज इट द मैनेजर, यस, सो सर इज इट द राइट टाइम टू टॉक टू यू, स्पेशली जब आपका काम है, व्हेन यू हैव योर वर्क एंड यू हैव टू सीक यू नो फेवर फ्रॉम अदर्स, आपको दूसरे से काम करवाना है, तो ये आपकी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि पहले आप दूसरे आदमी से पूछें कि क्या आपसे बात करने का ये सही समय है, देन गो अहेड एंड स्पीक वट एवर यू वॉन्ट टू स्पीक. यस ग्रेट, absolutely, I'm going to invite you on my father's promotion, Imran Ali, very good, very good, bahut acha, I am so happy to see your answers my dear friends, that's really great. So let's see, requesting to transfer the call, kabhi hum request bhi karte na ki bhai jab hum offices mein baat karte hain, especially bank mein ya kisi bhi private organization mein ya hotel mein ya hame complaints likhani hoti hain, then what we do, we request to transfer the call. Yes, so let us see how do we request to transfer the call. Yeah, could you please put me through, ab maine aapko kal bataya tha ye phrasal verb tha, put through phrasal verb tha, fir maine ye bhi bataya tha ki phrasal verb ke baad is tarike se ye kya hai, can you tell me what is this me here, if those who attended my session yesterday would love to tell me, I think you would be, it would be clear that you can tell me what is me working here as, yeah, what is me here and why, what is me and why, main aapke answers ka wait kar rahi hu, bahut acha, that's lovely. My father is promoted, I have arranged a surprise party for him, so I want you to invite on, I want you का मतलब पता है, मैं चाहता हूँ कि आप इनवाइट करें, ठीक है, तो आपने, मैं इनवाइट करना चाहता हूँ, आई वॉन्ट टू इनवाइट यू, दैट वुड बी बेटर अयान, बहुत अच्छा बहुत अच्छा. किसका ऑब्जेक्ट है ये किसका ऑब्जेक्ट है, ये किसका ऑब्जेक्ट है, और ऑब्जेक्ट कितनी चीज़ों के होते हैं, अब मेरे सारे स्टूडेंट्स ने मुझे जवाब दे दिया मैम ये ऑब्जेक्ट है, तो जो लोग नए हैं उनके लिए बता दें, इंग्लिश का एक बेसिक स्ट्रक्चर होता है, वो क्या स्ट्रक्चर होता है, सब्जेक्ट हाँ प्लस वर्ब, ये बहुत बेसिक स्ट्रक्चर होता है, देखो इसमें ऑब्जेक्ट आ जाता है, तो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट कुछ नहीं होते, वो या तो नाउन होते हैं या फिर प्रोनाउन होते हैं, ठीक है, नाउन और प्रोनाउन होते हैं, और वर्ब जो होता है वो एक्शन वर्ब होता है इसमें, है ना, लिंकिंग वर्ब के बाद तो ऑब्जेक्ट आता ही नहीं, उसके बाद तो क्या आता है, जल्दी बताओ,
बताओ क्या होता है लिंकिंग वर्ब के बाद। और दूसरी चीज़ ये याद रखो कि ऑब्जेक्ट जो हैं वो सिर्फ दो चीज़ों के होते हैं, या तो वर्ब का ऑब्जेक्ट होता है या फिर प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट होता है। बस आपने ये दो तीन चीज़ें लेके जानी है यहाँ से। हम पूरा ग्रामर या पूरी चीज़ तो हम एक साथ नहीं दे सकते ना, लेकिन एटलीस्ट हम दो दो तीन तीन कॉन्सेप्ट हर क्लास में सीख सकते हैं और उन पर मास्टरी हासिल कर सकते हैं। होप सो क्लियर एवरीबॉडी, वेरी गुड। ये वर्ब का ऑब्जेक्ट है और जिन वर्ब्स का ऑब्जेक्ट होता है उन वर्ब्स को बोला जाता है ट्रांजिटिव वर्ब, है ना, सुना है आपने ट्रांजिटिव वर्ब। और जिन वर्ब्स का ऑब्जेक्ट नहीं होता उन्हें क्या बोला जाता है इनट्रांजिटिव। इनका मतलब होता है नहीं और ट्रांस का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह। तो एक्शन ऑब्जेक्ट पे जाए तो ट्रांजिटिव वर्ब, जब नहीं जाए तो इनट्रांजिटिव वर्ब, ठीक है। यस, लिंकिंग वर्ब का कॉम्प्लीमेंट होता है। कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? ऑफकोर्स एडजेक्टिव, नाउन या फिर प्रोनाउन भी हो सकता है। चलो मैं इसको क्लियर कर रही हूँ, अब थोड़ा बहुत अपने ग्रामर को अलग करें, अपनी क्लास को मज़ेदार बनाएं। सो कुड यू ट्रांसफर दिस कॉल टू मिस्टर रवि? रवि को कितनी हिचकी आएंगी। हाँ, हमारे साथ रवि बहुत जुड़ा हुआ है। यस, ग्रेट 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 एवरीबॉडी, वेरी नाइस टू सी योर आंसर्स एवरीवन। देन अगर हमें फिर से ट्रांसफर करनी है तो मे आई टॉक टू रवि इन द फिनेंस डिपार्टमेंट? नाउ द प्रोनंसिएशन कुड बी फाइनेंस ऑल्सो एंड इट कुड बी फिनेंस ऑल्सो, बोथ वेज इट इज़ करेक्ट, पर जो आजकल ट्रेंडिंग है वही हमें बोलना चाहिए। सो ट्रेंडिंग में इट इज़ बेटर टू यूज फिनेंस, दैट इज़ वाई वी से फिनेंशियली, फिनेंशियल ट्रांजेक्शन्स नॉट फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स। गलत नहीं है, देर इज नथिंग रॉन्ग इन फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन, बट इफ यू कुड स्पीक दैट वे दैट इज फाइन। क्या हमें तो अपना इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं ना, जैसे भी हो। हाँ जी, बहुत अच्छा। सुचिता वेलकम टू द क्लास एवरीबॉडी। यस संगीता, आई हैव कॉल्ड यू टू इन्वाइट यू फॉर माई फादर इज प्रमोटेड। अच्छा चलो, वी अरेंज अ पार्टी, प्लीज़ कम। वी हैव अरेंज अ पार्टी, हमने एक पार्टी रखी है, दैट वुड बी बेटर, दैट्स नाइस बट दैट्स ऑल्सो गुड। कैन यू पुट मी थ्रू द एक्सटेंशन नंबर? अब एक्सटेंशन नंबर बता दीजिए, 118235 वट एवर इज द नंबर। कैन आई स्पीक टू समवन इन द एचआर डिपार्टमेंट? नाउ व्हेन वी हैव टू गिव सम इंफॉर्मेशन और कंप्लेंट अबाउट सम प्रोडक्ट्स, देन वी यूज एचआर डिपार्टमेंट और क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट। तो जिस भी डिपार्टमेंट में आपने बात करनी है आप उस तरीके से बता सकते हैं। या लेट्स गेट गोइंग एंड दिस इज ट्रांसफरिंग द कॉल और रिक्वेस्टिंग टू होल्ड ऑन। ये बढ़िया है, देखो कुड यू प्लीज़ होल्ड द लाइन। आप दो मिनट वेट करेंगे, हाँ। सो वी से कुड यू प्लीज़ होल्ड द लाइन, दैट्स ग्रेट, दैट्स ग्रेट, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। सो वी हैव थ्री क्यूब सी ख़त्म हो गया? नहीं, ख़त्म नहीं हुआ है, अभी फिर वापस आएगा, डोंट वरी। आप बिल्कुल परेशान मत होइए, हमारा जो प्रॉमिस है आपसे वो हम करेंगे, ये आप याद रखिए, ठीक है। उसको हमने इसीलिए ब्रेक दिया है कि वी वांटेड यू टू जस्ट लर्न थिंग्स एंड मास्टर इट। वी आर डेफिनेटली गोइंग टू कम विद दैट, राइट। सो कुड यू प्लीज होल्ड द लाइन, होल्ड ऑन प्लीज, वी कैन से दैट। और क्या बोल सकते हैं? दो मिनट होल्ड करिए, ऐसे भाई हम लोग अपनी भाषा में तो ये बोलते हैं दो मिनट होल्ड करना। सो वट आर यू गोइंग टू से? अगर आपने कहना है किसी से आप होल्ड करिए, आप बताइए क्या कहेंगे। हाँ, कुड यू ट्रांसफर द कॉल टू मिस्टर, बहुत अच्छा, ग्रेट, बता दे जाइए अगर आपने बताना है। भाई आप रुकिएगा ज़रा, होल्ड करिए। सो द थर्ड वन इज जस्ट अ मोमेंट प्लीज एंड देन वी हैव आई जस्ट पुट यू थ्रू मिस्टर रवि। अभी मैं आपके रवि जी से बात कराती हूँ, अभी मैं आपकी बात कराती हूँ, पुट यू थ्रू, आई जस्ट पुट यू थ्रू मिस्टर रवि एंड देन वी हैव आई एम ट्रांसफरिंग योर कॉल टू मिस्टर शर्मा। आपकी कॉल को मैं मिस्टर शर्मा को ट्रांसफर कर रही हूँ। होल्ड ऑन फॉर अ मिनट, होल्ड ऑन फॉर अ मिनट, दैट वुड बी बेटर, फॉर टू मिनट्स नहीं। कुलदीप ट्रांसलेट नहीं करेंगे हम लोग, जो बोलते हैं ना जस्ट अ मिनट, जस्ट अ मिनट, गिव मी फ्यू मिनट्स, गिव मी फ्यू सेकेंड्स, जस्ट अ सेकेंड, वी से दैट वे। या होल्ड योर हॉर्सेस नहीं बोलते हैं, होल्ड योर हॉर्सेस का मतलब होता है थोड़ा सब्र रखो, है ना। सो डोंट से होल्ड योर हॉर्सेस हियर, we always say hold in for a minute, yeah, that would be better. Hold your horses हम तब कहते हैं जब कोई आंसर देना है, और बच्चे लोग की आदत नहीं होती मैम हम जल्दी जल्दी जवाब देने के चक्कर में, तो टीचर क्या कहते हैं, अरे भाई रुको, थोड़ा सा पेशेंस रखो, मुझे क्वेश्चन तो ख़त्म करने दो। होल्ड योर
horses. तो वो वहां पे कहा जाता है. सो दैट्स अ गुड वन. दिस इज अवर शेड्यूल. हमारा शेड्यूल नोट कर लीजिए. डेली हमारी क्लासेस 9:30 पे होती हैं. MWF में न्यूज़पेपर रीडिंग सेशन सुबह 11:30 बजे कराते हैं. आज हमारा सेशन था, देखिएगा. उससे आपको जनरल अवेयरनेस भी मिलती है, आपको पता चलता है वर्ल्ड में क्या चल रहा है, और सबसे बड़ी बात यह है कि आपका जो इंग्लिश अंडरस्टैंडिंग की कॉम्प्रीहेंशन है, ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट है, बेटर वोकैब. तो आप हर चीज़ पे इस पर काम करते हैं. और ये हमारे प्रीमियर होता है 8:30 बजे शाम को, कल है, भूलिएगा मत. हम इसमें छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स को कितने इजीली कंफर्टेबली आपको सिखाते हैं, ये इन वीडियोस के अंदर आता है. सो डोंट मिस द प्रीमियर. और अगर बाय चांस मिस हो जाता है तो आप प्लीज़ इसको बाद में ज़रूर देखा करिए, ठीक है. ये हमारे पेड कोर्सेज हैं, इंग्लिश बिल्डर इंटेंसिव 8 से 15 साल तक के स्टूडेंट्स के लिए है. आप इस लिंक से इसको परचेज कर सकते हैं. ये जितने भी कोर्सेज हैं हमारे, चाहे इंग्लिश बिल्डर इंटेंसिव हो या ब्लूप्रिंट बंडल हो या एडवांस इंग्लिश लर्निंग हो, ये हमने बहुत ही प्रैक्टिकली और साइंटिफिकली डिज़ाइन किए हैं. ये वो वाले कोर्सेज नहीं हैं कि जो आपने खरीदे और बस अब आप जानो और हम जाने. ये कोर्सेज वो हैं जब आप ज्वाइन करते हैं तो आप इसमें बहुत सारी चीज़ें प्रैक्टिकली करते हैं, और जब आप खुद करते हो तभी आपको लर्निंग भी होती है, तभी आप इंग्लिश स्पीकिंग भी कर पाते हैं. सो ये जो है ये बिगनर्स के लिए, दिस इज़ फॉर द पीपल हु ऑलरेडी नो इंग्लिश and they want to sharpen their skills in English speaking, email writing, phonetics, pronunciation and all. So if you are looking for a course where you can cater to, you know, grammatical concepts also, pronunciation, then phonetics and all, so you can go ahead with this one. और आपको इनके बारे में कोई भी information चाहिए, आप please हमको इस number पर WhatsApp करिए, course details लिख कर अपना नाम, and we will send you all the details. ये हमारे सोशल मीडिया एड्रेसेस हैं, प्लीज़ यहाँ पे हमें फॉलो करिए, एंड ऑफ कोर्स डू विजिट आवर वेबसाइट. हाँ जी, बहुत अच्छा. यस, ग्रेट. होल्ड ऑन फॉर अ वाइल. फॉर अ वाइल भी बहुत अच्छा है. अच्छा, अगर आपने किसी को नेगेटिव रिस्पांस देना है, वो नहीं है, नहीं है, तो कैसे बोलोगे? द लाइन इज बिजी राइट नाउ, कुड यू कॉल बैक आफ्टर सम टाइम. अभी वो उनसे बात नहीं हो पा रही, आप थोड़ी देर में बात कर सकते हैं क्या? या चलो जल्दी से बताइए कि हम कैसे नेगेटिव रिस्पांस देते हैं. या अभी हम जावेद कह नहीं सकते, जावेद आई थिंक जॉन, सो वी कैन नॉट टेल यू अबाउट दैट, बट श्योरली वी आर गोइंग टू कम अप विथ समथिंग गुड फॉर यू, डोंट वरी. ओके ओके. अच्छा, तो अभी हम बोल देते हैं नावा प्रिंटर की 1 लाख वाली क्लास के व्यूज़ का जो है वो लिंक आपको दे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, डोंट वरी अबाउट दैट. या सो आपकी जो भी कोई क्वेरी है आप हमें ज़रूर बताइए, एंड वी विल हेल्प यू आउट विद दैट. ओके, यस, वेरी गुड. ही इज़ नॉट हियर नाउ. बहुत अच्छा, उमर ने लिखा है ही इज़ नॉट हियर नाउ. मेरा है द लाइन इज़ बिजी राइट नाउ, कुड यू कॉल बैक आफ्टर सम टाइम. क्या आप थोड़ी देर के बाद कॉल कर सकते हैं? कॉल बैक, या मुझे कॉल करना, मुझे 10 मिनट बाद कॉल करना, कॉल मी बैक आफ्टर 10 मिनट्स. सो वी कैन से दैट वे. आई एम अफ्रेड ही इज़ बिजी इन अ मीटिंग राइट नाउ. अब जैसे कई बार हमारे पास भी फ़ोन आते हैं तो हम नहीं बात करा पाते हैं, तो हम क्या कहते हैं? आई एम सॉरी ही इज़ नॉट हियर राइट नाउ, ही इज़ टेकिंग सेशन, या ही इज़ बिजी इन द मीटिंग. सो आप जहाँ भी बिजी हो आप वो बता सकते हो, ठीक है. येस, ग्रेट, आई विल कॉल यू लेटर. येस, ये बहुत अच्छा तरीका है. आई एम सॉरी, आई एम बिजी राइट नाउ, आई विल कॉल यू लेटर. दैट्स अ गुड वन, बहुत अच्छा है. इज दिस अ राइट टाइम टू टॉक टू? बिल्कुल संगीता, ये भी बहुत बढ़िया है कहने के लिए. येस, वेरी वेरी गुड. देन वी ऑल्सो हैव दिस वन, आई एम सॉरी ही इज़ नॉट ऑन हिज सीट. आपने किसी ऑफिशियल को फ़ोन किया और वो उस समय सीट पर नहीं है, तो आप यही बोलेंगे ना, आई एम सॉरी ही इज़ नॉट ऑन हिज सीट. डू यू हैव एनी मैसेज फॉर हिम? क्या आप कुछ उनसे कहना चाहते हैं, बताना चाहते हैं? तो आप बड़े अच्छे से कह सकते हैं, डू यू हैव एनी मैसेज फॉर हिम? आपके पापा के लिए फ़ोन आया, पापा है नहीं, पापा कहीं वॉक पे गए हैं, तो आप क्या बोलेंगे? या अंकल, ही इज़ नॉट हियर, डू यू हैव एनी मैसेज फॉर हिम? कुछ कहना चाहते हैं? हाँ, बस उनसे कहना कि मुझे कॉल कर लें, उनसे कहना कि मुझे कॉल कर लें. वट इज़ इंग्लिश ऑफ दिस? या जस्ट जल्दी जल्दी मुझे बताइए, उनसे कहिएगा कि मुझे कॉल कर लें. You may have dialed a wrong number. आप हो सकता है आपने नंबर गलत मिलाया, क्योंकि यहाँ पे कोई उत्कर्ष नाम के हैं ही नहीं. So what do you say? I think you've dialed a
रॉन्ग नंबर। अच्छा पता है आपको, यू हैव डायल्ड अ रॉन्ग नंबर का मतलब एक और होता है, आप गलत आदमी से बात कर रहे हो, या तुम अपनी अपने काम को कराने के लिए किसके पास गए। मैं वो जो वहां पे उस डिपार्टमेंट में क्लार्क है उसके पास गया, अरे वो नहीं करता कोई काम किसी का। यू हैव डायल्ड अ रॉन्ग पर्सन मीन्स यू हैव अप्रोच्ड अ रॉन्ग पर्सन। टू हैव अप्रोच्ड अ रॉन्ग पर्सन वी से यू हैव डायल्ड द रॉन्ग नंबर। अब आप किसी मदद के लिए यहाँ पे आए मेरे से बात करें तो मैं क्या बोलूँ, भाई मेरे मेरे हाथ में ये चीज़ नहीं है। अब गलत आदमी से बात करो, यू हैव डायल्ड अ रॉन्ग नंबर। या सो वी से दिस वे, टेल हिम टू कॉल मी। ओके गुड, वेरी गुड। सो वी हैव लास्ट वन फॉर दिस नेगेटिव रिस्पॉन्स, दैट इज आई एम सॉरी ही इज आउट राइट नाउ। माफ कीजिएगा, वो अभी बाहर है, साइट पे गए हैं या टूर पे हैं या मार्केट में हैं, जो जनरली मार्केटिंग जॉब में होते हैं वो मार्केट पे चले जाते हैं, सेल्स की जॉब में होते हैं। तो आप क्या बोलेंगे, यस ही इज आउट राइट नाउ। आपका इसमें से फेवरेट क्या है, अगर आपने किसी को नेगेटिव रिस्पॉन्स देना है तो आप इसमें से कौन सा रिस्पॉन्स हो गए। 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 नहीं लिखना है, आपने पूरा सेंटेंस लिखना है, क्योंकि हम यहाँ पे इंग्लिश लर्निंग के लिए हैं, शॉर्टकट्स के लिए नहीं। तो जरा जल्दी से लिख के बताओ फटाफट। शाबाश, वेरी गुड। टेल हिम टू कॉल मी आफ्टर ही कम्स होम, बहुत अच्छा। टेल हिम टू कॉल मी बैक, यस ग्रेट। सॉरी आई एम बिजी, आई विल कॉल यू बैक। ओके आई विल कॉल बैक, चलो ठीक है, वेरी वेरी गुड। ही इज नॉट अराउंड हियर, वुड यू लाइक टू, ओके ही इज नॉट अराउंड हियर, वुड यू लाइक टू ड्रॉप एनी मैसेज फॉर हिम। शोभा इसको ठीक करो, या बहुत अच्छा। आई एम अफ्रेड आई कांट गेट हिम टू यू, प्लीज टेक्स्ट इन मैसेज बॉक्स, प्लीज पिंग इन, या प्लीज पिंग मी, या प्लीज पिंग, ये भी लिख सकते हैं, मतलब कि मैसेज करिएगा। हाँ बहुत अच्छा, मे आई टॉक टू द टू कंप्लेंट्स डिपार्टमेंट। ओके संगीता ने तो सीधे कंप्लेंट डिपार्टमेंट ही लिख दिया, बहुत अच्छा, वेरी गुड, एक्सेलेंट। कीप ऑन राइटिंग, यू आर हियर टू लर्न, नॉट टू जस्ट राइट डाउन 1 2 3 4, क्विक, वेरी गुड, यू आर डूइंग एक्सेलेंट। सो देर आर सम टेलीफोन प्रॉब्लम्स। अच्छा बताओ सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है फ़ोन पे, मैंने वैसे आपको दिखा दिया पर फिर भी आप उसको इग्नोर करना, ठीक है, जो यहाँ पे आया तो उसको इग्नोर करो। आप बताओ फोन करते समय सबसे बड़ी परेशानी का सबब क्या होता है, जल्दी से बताइए, या जल्दी जल्दी बताइए। आई एम अफ्रेड ही इज बिजी इन अ मीटिंग राइट नाउ, वुड यू लाइक टू ड्रॉप एनी मैसेज फॉर हिम, बहुत अच्छा शोभा, दैट्स ग्रेट। जब हम फोन करते हैं तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, जल्दी से बताइए, या वुड लव टू सी योर मैसेज। और आप लोग की जानकारी के लिए बता दें कि यस, कि ये जो जो प्रॉब्लम आप बताएंगे इसमें सबसे ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम होती है जब हम किसी को फ़ोन करते हैं, है ना, या जब हम कॉल रिसीव करते हैं, तो व्हाट इज़ दैट प्रॉब्लम दैट हैपन्स। सो यस द फर्स्ट प्रॉब्लम इज, सॉरी योर वॉइस इज़ नॉट क्लियर। कल मैंने आपको बताया था जब हमें आवाज़ नहीं आती है तो हम उसके लिए कौन सा फ्रेजल वर्ब यूज़ करते हैं, कट कट के जो आवाज़ आती है तो उसके लिए हम क्या फ्रेजल वर्ब यूज़ करते हैं, ज़रा जल्दी से मुझे बताइए। अच्छा नेटवर्क प्रॉब्लम, वॉइस क्रैकिंग, बहुत अच्छा, दैट्स ग्रेट। वॉइस इनऑडिबल, योर वॉइस इज ब्रेकिंग, डू यू हैव एनी मैसेज, योर वॉइस इज ब्रेकिंग। सिग्नल एरर, कृष्णाक्षी कह रही है आपकी आवाज़ कट रही है, बहुत अच्छा, नेटवर्क इशू, दैट्स रियली ग्रेट, दैट्स रियली ग्रेट। तो ज़रा मुझे फ्रेजल वर्ब तो बताओ, क्या फ्रेजल वर्ब हम यूज़ करते हैं उसके लिए, जल्दी से बताइए, जब हमें कहना होता है कि आपकी आवाज़ बहुत कट कट के आ रही है, सो व्हाट फ्रेजल वर्ब डू वी यूज फॉर दैट। यो अच्छा, कुलदीप ने तो सबसे ही ज़्यादा बढ़िया लिख दिया, मैम सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कोरोना रिंग टोन, या ओके पहले आप 1-1.5 मिनट उसको सुनते हैं, है ना, वो भी बहुत बड़ी बात है, ओके बट वो आपको याद दिलाता है, इट्स अ रिमाइंडर फॉर यू। योर वॉइस इज क्रैकिंग, योर वॉइस इज ब्रेकिंग, योर सॉरी योर वॉइस इज स्टक, या बहुत अच्छा संदीप, शोभा ब्रेक अप, वेरी गुड। सो ब्रेकअप का मतलब किसी और ने भी दिया था, कृष्णाक्षी ने भी दिया था, सो ब्रेकअप का मतलब ही होता है कि आपकी आवाज़ जो है वो कट कट के आ रही है। सो वी से वुड यू माइंड इज स्पीकिंग अप अ बिट प्लीज, ऊंचा बोलने के लिए हम क्या बोलते हैं कि आप थोड़ा और ज़्यादा बोलिए क्योंकि आवाज़ कई बार नहीं आती है।
So speaking up a bit, please. हाँ, sorry, I can't hear you properly or clearly. That is also there. बहुत अच्छा. Let's see one more time. You are not audible. हम इसको not audible के लिए हम ये भी लगा सकते हैं. Inaudible. That is also correct. Yeah, you are inaudible. Please speak up a bit. ऊँचा बोलो. ऊँचा बोलो. ऊँचा बोलो करते हैं ना. तो speak up a bit. ज़ोर से बोलिए. ठीक है. So we have this one. We have another one, and that is your voice is cracking. Can't hear you clearly. अभी किसी ने लिखा था ना, can't hear you properly. Properly भी लिख सकते हैं, clearly भी लिख सकते हैं. That's really great. बहुत अच्छा. I beg your pardon. जरा दोबारा दोहराएंगे. Very good. I beg your pardon. That's a good one, Suchita. That's great. That's really great. Now next one is, sorry, I didn't catch that. क्या बोला आपने? फिर से बताइए जरा. फिर से बताइए. हाँ, hello. हाँ. थोड़ा ऊँचे बोलिए, आवाज़ नहीं आई. सॉरी, आई डिडंट कैच इट. अभी समझ में नहीं आया. आई डिडंट गेट इट. सो वी कैन से दैट ऑल्सो. आई डिडंट गेट इट. या आई डिडंट गेट इट. क्या बोला आपने? फिर से बोलो भाई. समटाइम्स इट हैपन्स ना, आवाज़ बहुत ज़्यादा फंबल करने लगती है. सो हमें समझ में नहीं आती दूसरा क्या बोल रहा है. सो वी कैन से आई डिडंट कैच इट या आई डिडंट गेट इट. एंड देन आई एम अफ्रेड आई कांट हियर यू वेरी वेल. माफ़ कीजिए, मैं आपको अच्छे से सुन नहीं पा रही. So I'll call you later. मैं आपको बाद में call करती हूँ. And line is quite bad. There is humming sound in the line. Oh my God! Sometimes it happens during rainy season कि जब आवाज़ एक ऐसे से करके आने लगती है ना, disturbance जिसको बोला जाता है. So there is disturbance in the line. So जब disturbance होता है line में और एक humming sound होती है, so we can say it that way. The line is quite bad. Yeah, the line is quite disturbed. There is disturbance in the line because there is some humming sound in the line. So please call back later on. Yeah, please call me later. Yeah, I'll call you later. So that way we can very easily say that. Yeah, we can say pardon. I didn't catch you. I didn't get it. That's also a good one, Krishnakshi. Yeah. हाँ, speak up a bit. Speak up a bit का मतलब होता है थोड़ा ऊँचा बोलिए. Yeah. So leaving, taking a message, कैसे आप बोलोगे? Can I leave a message, please? क्या मैं कोई message छोड़ सकता हूँ? Could you ask him to call me back when he returns? I'll ask him to ring you when he returns. I'll let him know that you gave a call. I'm afraid he is busy in a meeting right now. You will get a call back from him. अच्छा, ये बड़ा होता है. कई बार आप जब किसी को मैसेज भेजते हैं ना और वो बिजनेस नंबर होता है तो आपको ये मैसेज फ्लैश होता है आपके व्हाट्सएप पे कि सॉरी वी आर अनअवेलेबल राइट नाउ, वी विल कॉल यू बैक लेटर. यू विल रिसीव अ कॉल लेटर. सो वी आर अनअवेलेबल, ये भी बहुत अच्छा तरीका है बात करने का. ही इज़ नॉट ऑन हिज सीट. ये तो तब है जब आप बोल रहे हैं. हाँ, आप ये भी कह सकते हो सॉरी ही इज अनअवेलेबल, वो अभी उपलब्ध नहीं है. सो वी से ही इज नॉट हियर. या सो हैव यू अंडरस्टूड दिस मच एवरीबॉडी? या ग्रेट. आई कांट गेट यू, प्लीज स्पीक अगेन अ बिट अलाउड. ओके, अ बिट का मतलब भी है अलाउड. या दैट इज ऑल्सो गुड देयर. ये हमारा शेड्यूल है, आप इसको प्लीज नोट कर लीजिए जल्दी से. और हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिए, लर्न इंग्लिश विद जीटा. डेली 9:30 बजे मंडे से लेकर सैटरडे क्लास होती है. MWF में सुबह 11:30 बजे न्यूज़पेपर, और TTS में हमारा ये रहता है प्रीमियर वीडियो का 8:30 बजे. ये हमारी कोर्सेज हैं. अगर आपको इन कोर्सेज के बारे में इंग्लिश बिल्डर इंटेंसिव ब्लूप्रिंट बंडल एडवांस इंग्लिश लर्निंग सिस्टम कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए या आप इन्हें परचेज करना चाहते हैं तो आप इस लिंक से परचेज कर सकते हैं. आप इसके बारे में कोई जानकारी चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पर व्हाट्सएप करिए. कोर्स डिटेल्स लिख के हम आपको श्योरली हेल्प करेंगे. खूब सीखिए, आगे बढ़ाइए इस ट्रेन को और अपने फ्रेंड्स को इस चैनल के बारे में बताइए. इतना हम आपसे ज़रूर सपोर्ट चाहेंगे. राइट, एंड मोर इम्पॉर्टेंटली ज्वाइन आवर टेलीग्राम ग्रुप, क्योंकि इसमें हम काफ़ी सारी चीज़ें टाइम टू टाइम भेजते रहते हैं. तो इफ़ यू वॉन्ट यू कैन ज्वाइन आवर टेलीग्राम ग्रुप. एंड येस, फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम एंड सब्सक्राइब आवर चैनल्स लर्न इंग्लिश विद जीटा एंड कोर्स एग्जाम बॉक्स. येस, ग्रेट ग्रेट. येस, हम आपको दे देंगे, आप प्लीज़ रिमाइंड मत कराइए. थैंक यू सो मच फॉर गिविंग अस अ रिमाइंडर, बट अगेन वी विल श्योरली गिव यू द
link of the video that has crossed 1 million views. ठीक है, आप लोग इतना प्यार देते हैं हमारी क्लासेस को, इतना सराहते हैं, इतना सपोर्ट करते हैं, उसके लिए वी आर रियली वेरी वेरी थैंकफुल फ्रॉम द कोर ऑफ आवर हार्ट. एंड लेट मी टेल यू माई डियर फ्रेंड्स कि लर्न इंग्लिश विद ज़ीटा इज एक्चुअली योर चैनल एंड इट इज़ टोटली डेडिकेटेड टू गिविंग यू द बेस्ट मटीरियल, द बेस्ट क्लासेस एंड ऑफ कोर्स द बेस्ट यू नो स्पीकिंग पैटर्न्स दैट यू मे फॉलो. तो आप हमारे साथ बने रहिए, हमारी क्लासेस को अटेंड करिए और हाँ ऑफकोर्स आगे भी बढ़ाइए हमारी क्लासेस को, अपने अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में आप जहाँ भी शेयर कर सकते हैं हमारी क्लासेस को शेयर करा करिए, इतना सपोर्ट हम आपसे चाहते हैं. बाकी दिस इज़ योर चैनल, जो आपने सीखना है हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, हम उसको ज़रूर अपनी सेशंस में इंक्लूड करेंगे. आपको जो जो टॉपिक्स कवर करवाने हैं आप लिखिए, जैसे जैसे हमारा द कोर्स विल प्रोग्रेस वी आर सर्टेनली गोइंग टू इंक्लूड दोज टॉपिक्स ऑल्सो. तो आज की क्लास आपको कैसी लगी लिख के ज़रूर बताइएगा. थैंक यू सो मच फॉर बींग देयर टिल द लास्ट ऑफ द क्लास एवरीबॉडी. थैंक यू वेरी मच. आई कांट थैंक यू इनफ पर्सनली, बट येस टू एवरीवन इट इज़ रियली अ प्राउड मोमेंट फॉर अस दैट यू स्टेड हियर टिल लॉन्ग एंड मेड दिस क्लास सो ब्यूटिफुल. थैंक यू सो मच. गॉड ब्लेस यू ऑल.